बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मयूडी फैमिली। आज हम बनाने जा रहे हैं चॉकलेट केक। उसके लिए यहाँ पे हमने 1 कप मैदा ले लिया है, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर और 2 टेबलस्पून भर के यहाँ पे हमने कोको पाउडर के ले लिए हैं। यहाँ पे हम तीनों चीज़ों को छान लेंगे स्टेनर की मदद से। ये जी मैदा चला गया है और साथ ही इसमें हम बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे और ये कोको पाउडर ऐड कर दिया है। अब इनको हम छान लेंगे। यहाँ पे तीनों चीज़ों को हमने छान लिया है। अब इनको हम साइड पे रख देंगे। और अब यहाँ पे बाउल के अंदर मैं अंडे शामिल करूँगी 3 अदद और इनको तकरीबन 3 से 4 मिनट में बीट कर लूँगी। तीन से 4 मिनट मैंने अंडों को अच्छी तरह से बीट कर लिए है और अब इसमें हम आधा कप कास्टर शुगर ऐड कर देंगे और चंद कतरे वनीला एसेंस शामिल करेंगे इसमें हम। और अब इसमें मैं आधा कप ये जो मेजरमेंट का कुकिंग ऑयल का शामिल करूँगी और दोबारा से इसको मैं 2 से 3 मिनट के लिए बीट कर लूँगी। तमाम मिक्सचर को बीट करते हुए 3 से 4 मिनट हो गए और अब इसमें मैं आधा कप से थोड़ा सा कम इसमें दूध ऐड कर दूंगी और दोबारा मैं इसको मिक्स करूंगी। यहाँ पे तमाम चीज़ें हमने अच्छी तरह से मिक्स कर ली हैं और अब इसमें मैं मैदा, कोको पाउडर और बेकिंग पाउडर ये थोड़ा थोड़ा करके इसमें मैं शामिल करती जाऊँगी। और बीटर जो है हमने वो साइड पे कर लिया है और स्पैचुला की मदद से इसको हम फोल्ड करेंगे। यहाँ पे चॉकलेट केक का मिक्सचर जो है वो अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब इसको मैं मोल्ड में डाल लूँगी। यहाँ पे मोल्ड हमने अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया था और ये जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तमाम जो बैटर है वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इसको 2-3 दफ़ा आपने अच्छी तरह से टैप कर लेना है ताकि जो एयर बबल हैं वो रिमूव हो जाएं। अभी तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं पतीली को प्री हीट होते हुए और अब इसमें मैं ये केक का जो सांचा है वो रख दूँगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और तकरीबन बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको मैं 40 मिनट के लिए बेक कर लूँगी। यहाँ पे 40 मिनट हो चुके हैं और अब हम चेक कर लेंगे। ये देखें जी माशाल्लाह केक हमारा बहुत ही परफेक्ट रेडी हो चुका है, जो कि हम टूथपिक की मदद से चेक कर लेंगे और अब इसको हम निकाल के ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे केक अच्छी तरह से चिल हो गया था। ये जी हमने इसको धागे की मदद से काट लिया है, क्योंकि धागे की मदद से ये आप अगर काटेंगे तो ये परफेक्ट कटिंग होगी। ठीक हो गया जी। यहाँ पे हम चॉकलेट गनाश रेडी कर लेंगे। उसके लिए 2 टेबलस्पून भर के हमने कोको पाउडर के ले लेने हैं और 2 टेबलस्पून भर के हमने कास्टर शुगर ले लेनी है और अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। यहाँ पे हमारे पास 1 कप दूध है और इन चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स ना बने। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। इसी तरह हम थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करते जाएंगे और इसको मिक्स कर लेंगे और फिर इसको हम कुक कर लेंगे बिल्कुल मीडियम आंच पे। जी इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने कुक करना है और 5 से 7 मिनट में हमारी चॉकलेट गनाश रेडी हो जाएगी। बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक होते हुए चॉकलेट को तकरीबन 7 मिनट हो चुके हैं
और अब इसमें मैं 1 टेबल स्पून देसी घी ऐड कर दूँगी। और मज़ीद इसको मैं 1-2 मिनट के लिए कुक करूँगी। गन्नाश यहाँ पे हमारी रेडी हो चुकी है और इसका चम्मच बिल्कुल नहीं रोकना, मुसलसल चलाते रहना है। उससे ये है कि गुठलियाँ बन जाएंगी और ये बहुत जल्दी थिक हो जाएगी। अब इसका हम चूल्हा बंद कर लेंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। हमने मिल्क पैक व्हिपिंग क्रीम ले ली है और इसको हम 3 से 4 मिनट के लिए व्हिप कर लेंगे। क्रीम यहाँ पे हमारी व्हिप हो चुकी है और अब इसमें मैं 1 टेबल स्पून भर के कोको पाउडर ऐड करूँगी और 2 टेबल स्पून भर के इसमें मैं कस्टर्ड शुगर के ऐड कर दूँगी और दोबारा से इसको मैं बीट करूँगी। यहाँ पे केक की फ्रोस्टिंग हमारी परफेक्ट रेडी हो चुकी है। यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून दूध और 1 टेबल स्पून कस्टर्ड शुगर का लेकर इनको डिसॉल्व कर लिया है। अब ये इससे मैं जो स्पंज है वो सॉफ्ट कर लूँगी। और यहाँ पे जो हमने चॉकलेट गनाश रेडी की थी ये उसके ऊपर मैं स्प्रेड करूँगी। इसको अच्छी तरह से मैंने कवर कर लेना है, ये जी इस तरह। और जो हमने केक की फ्रोस्टिंग तैयार की थी ये भी इसके ऊपर हम सेट कर लेंगे। और अब इसके ऊपर हम स्पंज रखेंगे। यहाँ पे मैं स्पंज को सॉफ्ट करने के लिए दोबारा दूध और चीनी का जो मैंने मिक्सचर रेडी किया था ये ऐड कर दूँगी। की साइडों को मैं फ्रोस्टिंग से कवर कर लूँगी। केक को मैंने अच्छी तरह से कवर कर लिया है फ्रोस्टिंग से और अब इसके ऊपर मैं चॉकलेट लगाऊंगी। यहाँ पे केक को मैंने चॉकलेट से ऊपर से कवर कर लिया है और अब इसकी मैं साइडों पे फ्लावर बना लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी तरह मैं केक को दोनों साइड से कवर कर लूँगी। इसके ऊपर भी हम फ्लावर बना लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे चॉकलेट केक रेडी हो चुका है जो कि बहुत ही मज़े का बना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।